तो हेलो गाइस, पिछले वीडियो देख चुके हैं हमने आरटू रहा था, टुकटुक रहा था रेलवे के पटरी पर। इसके ट्रेन का धक्का लगने से गिर चुका था। इस बार रखने जा रहे हैं हम वाटर मिलन, एक तरबूज रखने जा रहे हैं। वो फूटेगा नहीं फूटेगा हम देखने वाले इस वीडियो में। इस वीडियो को 10,000 लाइक का टारगेट क्या है, 10,000 लाइक कर हर जाने के लिए देखते हैं। ट्रेन आने वाली है भाई, लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल जल्दी। अरे भाई ट्रेन आने वाली है भाई, इसके ट्रेन चल चुके हैं। इसे कितने टुकड़े चुके देखेंगे ट्रेन जाने के बाद। अरे भाई इसके तो बहुत टुकड़े दो टुकड़े हो चुके हैं इसके। एक टुकड़ा यहाँ गिर चुका, टुकड़ा वहाँ गिर चुका यार। 2 हिस्सों में टूट चुका है पूरा ट्रेन जाने के बाद। अरे भाई जल्दी लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूले ऐसे और मजेदार वीडियो आएंगे।